Hello all, I Jatin welcomes you all to our YouTube channel A to Z Softech. Here you will get educational videos related to NCERT subjects and technical subjects based on computer science. If you find our videos helpful to you, please like and share the videos, do subscribe the channel and hit the bell icon to get updates about new videos. To get more clarity on the topic, watch the video till the end. Please feel free to post your queries in the comment section just below the video. You can reach to us using our email, WhatsApp and Telegram channel. The link is provided in the description box below the video. You can find our video using hashtag JatinSir, hashtag A2ZSoftTech. Now, let's start with the topic. Peripheral devices. First topic of your unit 5. What is a peripheral device? Peripheral device कौन सी होती है? Any device that can communicate with your system, whether it is essential or optional. जो भी processor के साथ extra भी device connected होती है, उसको हम peripheral device कहते हैं. Whether it is keyboard, mouse, printer, webcam, speaker, ये सब peripheral है. अलग है, processor से बाहर है. Okay? Processor के लिए ये outsider है. तो इन सबको हम peripheral devices कहते हैं. Okay? Now, contents of this slide will be, this topic is, what are the computer peripherals, kaun-kaun se peripheral hote hain, okay, types of computer peripheral, important peripheral devices and their uses, what are not computer peripheral, advantages and disadvantages, advanced computer peripheral and conclusion, okay, so these are the topics which we will cover today. First of all, technology. कंप्यूटर एक टेक्नोलॉजिकल डिवाइस है. टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स के साथ हमने कंप्यूटर के अंदर बहुत सारे चेंजेस किए हैं. बहुत सारे चेंजेस करने का मतलब क्या है? इनिशियल जो कंप्यूटर था, एक जो फर्स्ट कंप्यूटर जो चार्ल्स बैबेज ने बनाया था, वो एक एनालिटिकल मशीन थी जो सिर्फ दो चीजों को कंपेयर करके एनालिसिस करके दे सकती थी. बट नाउडेज कंप्यूटर्स आर मच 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 मोर देन द इमेजिनेशन. जो आपकी इमेजिनेशन से भी आगे के हैं कि ये काम हो सकता है, तो पता लगेगा हाँ ये काम कंप्यूटर कर सकता है. ओके, एनीथिंग दैट क्रिएट टूल्स एंड प्रोसेसिंग एक्शन. नॉलेज दैट क्रिएट टूल्स एंड प्रोसेसिंग सम एक्शन कॉल्ड एज टेक्नोलॉजी. एप्लीकेशन ऑफ साइंस टू सॉल्व अ प्रॉब्लम ऑल्सो टेक्नोलॉजी. चाहे वो फिजिक्स की प्रॉब्लम, चाहे वो फिजिक्स से सॉल्व हो रही है, चाहे वो केमिस्ट्री से हो रही है, चाहे वो कंप्यूटर से हो रही है, चाहे वो मैथ से हो रही है, साइंस की कोई भी एप्लीकेशन किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रही है, दैट इज नोन एज टेक्निकल और टेक्नोलॉजिकल. ओके, और टेक्नोलॉजी इज डायनेमिक. डायनेमिक मींस चेंज विद रिस्पेक्ट टू टाइम. ओके, और फ्रीक्वेंट चेंजिंग. फ्रीक्वेंट चेंज. फ्रीक्वेंट चेंज का मतलब क्या है यहां पे? कि बहुत जल्दी बहुत ज्यादा चेंजेस होते हैं. ओके, नेक्स्ट इज कंप्यूटर. व्हाट इज अ कंप्यूटर? द डेफिनेशन ऑफ कंप्यूटर या फुल फॉर्म ऑफ कंप्यूटर इज, इट इज कॉमनली ऑपरेटेड मशीन. कॉमनली ऑपरेटेड मीन्स बहुत रेगुलरली जनरली यूज होती है. पर्टिकुलरली यूज फॉर किस काम के लिए? टेक्नोलॉजी, एजुकेशन और रिसर्च. इन तीन कामों में ये एक मशीन जो यूज कर रहे हैं कॉमनली बहुत सारे लोग, दैट इज नोन एज कंप्यूटर. ओके, that is known as computer. Or also you can say that which can compute something, which can compute something or calculate something, usko bhi computer kehte hain. Computer kya kar sakta hai? Compute kar sakta hai, calculate kar sakta hai, aur technology, education aur research mein jo machine use hoti hai, that is also a computer. Okay, zaruri nahi ki sabhi computer i5 ho, i3 ho, unke sath jo hai ग्राफिक कार्ड हो, ऐसा हो, वैसा हो, नहीं. बहुत सारे कंप्यूटर्स ऐसे भी हैं जो बेसिकली जस्ट मशीन की तरह काम कर रहे हैं. उनमें कोई ग्राफिक कार्ड नहीं है, कोई हाई एंड प्रोसेसर नहीं है, कुछ नहीं है, बट वो एक मशीन है जो इस तरह के ऑपरेशंस को एग्जीक्यूट करती है. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड, दैट मशीन आर कॉल्ड कंप्यूटर. ओके, द फर्स्ट कंप्यूटर वॉज गिवन बाय चार्ल्स बैबेज. पहला कंप्यूटर किसने दिया था? चार्ल्स बैबेज ने. And it was a mechanical computer. वो mechanical computer था, means उसमें motor and machines लगी हुई थी. It was
डिजाइन इन 1822 एंड इट वॉज कॉल्ड एन एनालिटिकल इंजन. वो एनालिसिस करने के काम आ रहा था. किस काम आ रहा था? वो एनालिसिस करने के. चार्ल्स बेबेज ने जो कंप्यूटर था, फादर ऑफ कंप्यूटर भी कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को. नाउ व्हाट इज मॉडर्न कंप्यूटर इज, इट इज हैविंग अ कीबोर्ड, माउस, दिस इज अ सीपीयू, स्पीकर बॉक्स, प्रिंटर इज देयर, वेबकैम इज देयर, मॉनिटर इज देयर. सो दीज आर द मॉडर्न डे कंप्यूटर सिस्टम इन विच आपके पास प्रिंटर, स्पीकर, मॉनिटर, सो एंड सो थिंग्स आर देयर. बट जरूरी नहीं कि सभी कंप्यूटर्स ये इन सब चीजों के साथ हों. कंप्यूटर इज अ मशीन दैट कंप्यूट्स और दैट यूज इन अ टेक्नोलॉजी, एजुकेशन और रिसर्च. ये एक आपका पर्सनल कंप्यूटर है, एग्जाम्पल ऑफ पर्सनल कंप्यूटर इन विच ऑल दीज डिवाइसेस आर देयर. व्हाट इज द कंप्यूटर पेरिफेरल? कंप्यूटर पेरिफेरल क्या होता है? डिवाइसेस दैट आर कनेक्टेड टू द कंप्यूटर बट इट इज नॉट पार्ट ऑफ कोर कंप्यूटर आर्किटेक्चर. कोर कंप्यूटर आर्किटेक्चर में क्या क्या चीजें होती हैं? सीयू, एएलयू, मेमोरी एंड आईओ. सिर्फ कंप्यूटर की बात करें तो वो होता है सीयू एंड एएलयू, सीयू प्लस एएलयू. मेमोरी नहीं होती, रजिस्टर्स होते हैं इसके अंदर. इनपुट आउटपुट में सिर्फ कीबोर्ड या कोई एक इनपुट डिवाइस होती है. सो जो कोर कंप्यूटर आर्किटेक्चर का पार्ट नहीं है दैट इज नोन एज पेरिफेरल डिवाइस दैट इज यूज्ड टू पुट इंफॉर्मेशन इनटू, या तो जो इंफॉर्मेशन देने या गेट इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन लेने के काम आती हो. कहां से? कंप्यूटर से. मींस इफ कंप्यूटर से आप इंफॉर्मेशन दे रहे हो या ले रहे हो, इस तरह की जो डिवाइसेस होती हैं दैट आर आल्सो कॉल्ड एज कंप्यूटर पेरिफेरल डिवाइसेस. टाइप्स ऑफ पेरिफेरल डिवाइसेस कौन सी होंगी? इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस, स्टोरेज डिवाइस. इनपुट डिवाइस मींस माउस कीबोर्ड, आउटपुट डिवाइस मींस मॉनिटर प्रिंटर, स्टोरेज डिवाइस मींस हार्ड ड्राइव, फ्लैश ड्राइव, पेन ड्राइव, सॉलिड स्टेट ड्राइव, डीवीडी, सीडी, ये सब स्टोरेज डिवाइस है. नाउ दीज आर द लिस्ट. कीबोर्ड, माउस, टच पैड, टच स्क्रीन मॉनिटर, जॉयस्टिक, स्कैनर, ये सब इनपुट हो गए. आउटपुट में क्या होता है? मॉनिटर, एलसीडी, सीआरटी, प्रिंटर, प्रोजेक्टर, स्पीकर, हेडफोन्स. स्टोरेज में क्या होगा? हार्ड ड्राइव, फ्लैश ड्राइव, ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव और रिकॉर्डिंग टेप एटसेट्रा. ये सब पेरिफेरल की लिस्ट है. व्हाट इज द कीबोर्ड? यू ऑल आर वेरी अवेयर दैट दिस इज नोन एज अ कीबोर्ड. Earlier, old arrangement of keyboard was 84 keys were there. 84 keys were there. But nowadays, जो keyboards आप use करते हैं, in that 101 keys are there. Okay? Keyboard पहले mechanical keyboard आते थे, tick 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 की आवाज आती थी उनमें बहुत. Okay? But nowadays जो keyboards हैं वो mechanical नहीं हैं, वो सारे normal electronic keyboards हैं. Okay? Mechanical keyboard और electronic keyboard में क्या difference है? Mechanical keyboard में जो है आपके पास लीवर लगता था. लीवर मीन्स नीचे उसमें एक स्प्रिंग होता था, उस स्प्रिंग को प्रेस करते थे तो उससे जो है जब की प्रेस होती थी उससे स्प्रिंग प्रेस होता था एंड उससे सिग्नल जनरेट होता था. बट इलेक्ट्रॉनिक कीपैड में क्या होता है? कीबोर्ड के नीचे एक पूरा का पूरा पीसीबी होता है. जस्ट आप जिस की को प्रेस करते हो वो नीचे उस पीसीबी के सर्किट तक टच करती है एंड वहां से उस की का एक्सप्रेशन जनरेट होता है. ओके, नेक्स्ट इज मॉनिटर. मॉनिटर की टू कैटेगरीज हैं, सीआरटी एंड एलसीडी. नाउ दिस इज योर सीआरटी, ये सीआरटी मॉनिटर है. दिस इज सीआरटी मॉनिटर, दिस इज एलसीडी और एलईडी, कुछ भी कह सकते हैं. ओके, बट बोथ द टेक्नोलॉजीज आर डिफरेंट. एलसीडी की टेक्नोलॉजी अलग होती है, एलईडी की टेक्नोलॉजी अलग होती है. इसको फ्लैट स्क्रीन बोलते थे. जो एलसीडी एलईडी है इसको फ्लैट स्क्रीन मॉनिटर भी बोला जाता था. अर्लियर इट वॉज कैथोड रे ट्यूब इसमें यूज होती थी. सीआरटी मीन्स कैथोड रे ट्यूब, उससे आपके पास इमेज बनी. नाउ अब एलसीडी स्क्रीन और एलईडी स्क्रीन से इमेज फॉर्म होती है. जो भी आप मॉनिटर डिस्प्ले डिवाइस यूज करते हो, अर्लियर वीजीए वीडियो ग्राफिक एडॉप्टर वॉज देयर. ओके, पहले वीडियो ग्राफिक एडॉप्टर केबल होती थी जो वहां पर लगी होती थी. बट नाउअडेज इट इज HDMI. ओके, HDMI ने क्या किया? उसने VGA को रिप्लेस कर दिया.
वीजीए क्या होता है? एक केबल है, कंप्यूटर में इस तरह का पोर्ट बना होता है, कंप्यूटर में इस तरह का पोर्ट बना होता है, ओके, दिस इज कॉल्ड अ फीमेल पोर्ट। ये वीजीए केबल में कर लगा हुआ, दिस इज कॉल्ड अ मेल कनेक्टर, ओके। इट इज ऑलवेज ऑफ ब्लू कलर, ब्लू कलर में ही रहता है। दिस वीजीए केबल इज विल बी कनेक्टेड विद दिस वीजीए कनेक्टर, ओके। वी केबल को वीजीए कनेक्टर से कनेक्ट किया जाता है, एंड वीजीए इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ट्रेवलिंग ऑफ वीडियो एंड ग्राफिक्स। मीन्स इस केबल से आप वीडियो और ग्राफिक्स जो है उनको ट्रेवल करा सकते हो, ऑडियो ट्रेवल नहीं होता। वीजीए केबल से आप ऑडियो ट्रांसफर नहीं कर सकते, वेयर एज एचडीएमआई में ऑडियो एंड वीडियो दोनों साथ ट्रेवल होता है, ओके। क्वालिटी ऑफ एचडीएमआई इज बेटर देन वीजीए, वीजीए वॉज ओल्ड टेक्नोलॉजी, एचडीएमआई इज अ न्यू। नेक्स्ट इज हार्ड ड्राइव, दिस इज द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अ हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव में आपके पास ये स्पिंडल है, दिस इज अ स्पिंडल, ओके। स्पिंडल इज कनेक्टेड विद द बेस प्लेटर। जो डिस्क है, दिस डिस्क इज अ प्लेटर, इस डिस्क को प्लेटर भी बोलते हैं। दिस डिस्क इज स्टोरिंग द इंफॉर्मेशन एंड इट इज अ बोथ साइड, मीन्स दिस टॉप साइड की जो रिवर्स नीचे वाली साइड होगी, दोनों साइड रीड राइट कर सकते हैं। लाइक सीडी जो आप मार्केट से लेते हैं, उसमें सिर्फ एक ही साइड होती है जहां पे डेटा लिखा जाता है। हार्ड ड्राइव में जो डिस्क है उसमें दोनों साइड पे डेटा लिखा जाता है। दिस इज अ रीड राइट आर्म, ओके। ये रीड राइट आर्म है, यहां पर रीड राइट हेड होता है यहाँ पे, ओके। ये आर्म आगे पीछे मूव कर सकती है, आगे पीछे मूव करने से हर एक लोकेशन इसमें से एक्सेसिबल होती है। मींस दिस हार्ड ड्राइव लाइक डिवाइडेड इनटू सच पैनल, इसमें ट्रैक सेक्टर इस तरीके से बने होते हैं। तो ये आर्म है जो आगे पीछे होती है, उससे डेटा हर जगह लिखा जाता है, ओके। दिस इज अ पावर कनेक्टर, पावर केबल लगती है हार्ड ड्राइव में यहाँ। दिस जम्पर सेटिंग इज फॉर मास्टर एंड स्लेव मोड, अगर दो हार्ड ड्राइव एक साथ कनेक्ट करनी है तो मास्टर स्लेव मोड किस तरीके से काम करेगा वो जम्पर सेटिंग्स के ऊपर डिपेंड करता है। देन दिस इज योर पोर्ट, ये पोर्ट है, ये कनेक्टर है, ये जहां पर डेटा केबल कनेक्ट होती है, ओके। इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज एस सी एस सेक्टर, एस सी एस आई, स्मॉल कंप्यूटर सिस्टम इंटरफेस। दिस ब्लैक कलर इज एक्सटर्नल केसिंग, जिसके अंदर पूरी हार्ड ड्राइव को एक साथ माउंट करके बंद कर दिया जाता है। वट आर नॉट द कंप्यूटर पेरीफेरल्स, कौन सी डिवाइसेज जो पेरीफेरल्स नहीं होती? फर्स्ट इज पावर सप्लाई, पावर सप्लाई इज नॉट अ पेरीफेरल डिवाइस। मदरबोर्ड इज नॉट पेरीफेरल, सीपीयू इज नॉट पेरीफेरल, रैम इज नॉट पेरीफेरल, बिकॉज दीज आर द असेंशियल वन। ये प्रोसेसर के बाहर नहीं है, मीन्स प्रोसेसर मदरबोर्ड पर एग्जिस्ट करता है। अगर मदरबोर्ड नहीं होगा तो प्रोसेसर को कहाँ कनेक्ट करेंगे? सिमिलरली अगर पावर सप्लाई नहीं होगी तो कोई भी एग्जीक्यूशन नहीं होगी। इट मीन्स दीज आर द असेंशियल वन, ये पेरीफेरल नहीं है, ऑप्शनल। कंप्यूटर आर्किटेक्चर, प्रोसेसर इज देयर, मेमोरी इज देयर, इनपुट डिवाइस इज देयर एंड आउटपुट डिवाइस इज देयर। द रेड इज द रॉ, रेड मीन्स रॉ, ब्लू मीन्स प्रोसेस्ड। इनपुट डिवाइस सप्लाईज द रॉ डेटा, रॉ डेटा इज स्टोर्ड इन द मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी। इट प्रोवाइड द रॉ डेटा टू द प्रोसेसर, प्रोसेसर प्रोसेसेस इट एंड प्रोवाइड द प्रोसेस्ड डेटा to the memory. In secondary memory we used to store the process data, and on output device also we used to access the process data. The process data is called information, the raw data is called data. Now advantages and disadvantages of input and output devices, it is very simple and I think you all are very much aware to this, so I'm just skipping this. You can read this here. Okay. Next is OTG. Nowadays, new technology is there, that is on the go. In this on the go, micro USB is connected with USB. Like this is a kind of cable in which micro USB connector and USB connector. Both are there. So if you want to communicate through USB pen drive और आप उसको मोबाइल से कनेक्ट करना चाहते हैं तो using OTG you can do that. Okay.
Next is Microsoft HoloLens. It is a AI technology in which a head mounted mirror is there, head mounted glasses, chashma, jo spectacles ya goggles kuch bhi keh sakte hain, okay, head mounted aapke samne laga hua hai aur aapko koi bahut badi screen dekhne ki zarurat nahi hai, bas aapki aankhon ke samne hi ek chashme ki tarah laga hua hai aur sara kuch aapko usi ke upar visible hoga. It is a technology given by Microsoft and Microsoft gave its name to a HoloLens. इसमें अंदर कुछ नहीं है, सिर्फ स्क्रीन के ऊपर एकदम विजिबल होगा जो भी आएगा. नेक्स्ट इज ग्राफिक टैबलेट फॉर डिजाइनिंग. लाइक मैं अभी आप लोगों को जैसे पढ़ाते हुए जो भी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, दैट इज ऑल्सो डन यूजिंग टैबलेट. कुछ टैबलेट्स हैं जो ड्राइंग करने के लिए यूज की जाती हैं. जो मेरे पास टैबलेट जिससे मैं ये काम कर रहा हूँ अभी, दिस इज अ पेन टैबलेट. ये एक पेन टैबलेट है, मेरे पास स्टाइलस पेन है, टैबलेट है जिसके ऊपर मैं लिख रहा हूँ. ओके, कुछ है जो ड्राइंग के लिए यूज की जाती है, कुछ है जो डिजिटल आर्ट के लिए यूज की जाती है. इन दैट आप ड्राइंग टैबलेट के ऊपर करेंगे और वो सारा का सारा सामने सिस्टम के ऊपर आपके ड्रॉ होता रहेगा. ओके, ऑल ऑफ दीज कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ ग्राफिक टैबलेट. नाउ कंक्लूजन इज पेरिफेरल डिवाइसेस क्या होते हैं? आर ऑक्सिलरी डिवाइसेस दैट वर्क्स विद द कंप्यूटर टू इंक्रीज द फंक्शनैलिटी ऑफ कंप्यूटर. ऑल्सो द पेरिफेरल डिवाइसेज कैन बी इनपुट आउटपुट एक्सटर्नल और इंटरनल. ठीक है, सम डिवाइसेज सच एज वीडियो डिस्प्ले टर्मिनल्स मे प्रोवाइड बोथ इनपुट एंड आउटपुट. कुछ डिवाइसेज जो वीडियो प्रोवाइड करती हैं, लाइक HDMI है, VGA है, ये सब क्या है, ये भी इनपुट और आउटपुट कुछ भी हो सकती हैं एंड इनको भी हम पेरिफेरल डिवाइस ही कहते हैं. वेल, दिस इज ऑल फॉर टुडे. थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंस लिसनिंग. प्लीज फील फ्री टू आस्क फॉर क्वेरीज. You can find our contact information in the description box just below the video. Thank you once again. Have a nice day. Thank you.